फ्लैगशिप फीचर्स हैं कैमरा की मैं बात कर रहा हूं तो वो अभी धीरे धीरे हमें सैमसंग के बजट और मिड रेंज स्मार्टफोन्स में देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि सैमसंग की जो वीडियो कॉल इफेक्ट्स हैं वो अब हमें यहाँ पर बिल्कुल देखने को मिल गए हैं। इसी के साथ ही क्विक शेयर में भी इंप्रूवमेंट्स देखने को मिल रही है। अभी जो रिसेंटली सैमसंग का गैलेक्सी A70 है, काफी पुराना स्मार्टफोन है, 2 साल आई थिंक इसे लॉन्च हुए हो गए हैं। इसमें एक नया अपडेट हमें बिल्कुल रिसीव होना शुरू हुआ है और ये बात मैंने आपको लास्ट वीडियो जो A72 से रिलेटेड बताई हुई थी तो उसमें मैंने आपको बताया था कि ये जो फीचर है वो बहुत जल्द हमें मिड रेंजर और जो बजट रेंज के स्मार्टफोन है उनमें भी देखने को मिलने वाला है। तो फाइनली वैसा ही हो रहा है। और अगर आपके पास सैमसंग का कोई सा भी स्मार्टफोन है, M सीरीज का, A सीरीज का, तो इस वीडियो को आप बिल्कुल लास्ट तक देखते रहिए। ये जो सभी फीचर्स मैं आपको बताने वाला हूं बहुत जल्द आपके स्मार्टफोन में आने वाले हैं। अब दोस्तों सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं सैमसंग के A70 के नए अपडेट के साथ। तो इसमें हमें नया मई 2021 का सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है। इसी के साथ जो क्विक शेयर है सैमसंग का काफी फेवरेट है, तो इसमें इंप्रूवमेंट काफी ज्यादा सैमसंग ने बिल्कुल की हुई है और जो स्टेबिलिटी है वो सैमसंग ने इसकी बिल्कुल इंप्रूव कर दी है। अब ये जो इंप्रूवमेंट है वो हमें सैमसंग के हर एक स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाली है। इसी के साथ जो दूसरी इंप्रूवमेंट है वो हमें यहाँ पर देखने को मिली है वीडियो कॉल्स में। अगर आप किसी भी बंदे को वीडियो कॉल करते हो तो जो कस्टम बैकग्राउंड होगा वो आप यहाँ पर बिल्कुल यूज कर सकते हैं, यानी कि अपने अकॉर्डिंग जिस भी तरह का आपको वॉलपेपर यूज करना हो तो वो वीडियो कॉल्स पे भी यूज कर सकते हो। और हाँ, ये चीज जो है सेम गूगल डुओ, माइक्रोसॉफ्ट टीम और इन सभी चीजों पे यहाँ पर बिल्कुल डुएट होने वाली है। तो काफी बेहतरीन बात है यार, और इस चीज के लिए सैमसंग को बिल्कुल थम्स अप करना चाहिए। साथ ही इसके साथ सैमसंग ने 360 ऑडियो वाला फीचर भी बिल्कुल इंक्लूड कर दिया है। ये एक ऐसा फीचर है जो कि जो गैलेक्सी बड्स हैं तो उन पे काम करेगा और मतलब आपको एक ऐसा एक्सपीरियंस मिलने वाला है कि जो आपकी साउंड होगी तो वो आपको 360 यानी कि थिएटर जैसा एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। तो हाँ, जो 360 साउंड है वो और इसी के साथ ही सैमसंग ने सिस्टम की स्टेबिलिटी और जो कुछ बग्स वगैरह थे वो A70 में बिल्कुल इंप्रूव कर दिए हैं। तो अगर आप A70 यूजर हैं तो बहुत जल्द इंडिया में आपको मे बी 1-1.5 हफ्ते के अंदर अंदर ये अपडेट देखने को मिल जाएगा। हालांकि ये अपडेट अभी यूक्रेन में लॉन्च हुआ है, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं सैमसंग की हिस्ट्री, तो बहुत जल्द आपको आने वाले 2, 4, 8, 10 दिनों में इंडिया में ये अपडेट देखने को मिल जाएगा। अब रही बात सैमसंग के बाकी स्मार्टफोन्स की, तो बाकी जो स्मार्टफोन्स है जैसे कि A सीरीज के, M सीरीज के, उन सभी स्मार्टफोन्स में ये जो फीचर है वीडियो कॉल्स का जो कस्टम बैकग्राउंड चेंजिंग वगैरह का फीचर है तो वो बहुत जल्द आपको मिलने वाला है। मे बी इस महीने जितने भी स्मार्टफोन्स में अपडेट आपको देखने को मिलेगा तो उन सभी स्मार्टफोन्स में ये सेम चीज जो कि हमें सैमसंग के फ्लैगशिप S21 सीरीज के साथ देखने को मिली थी तो वो यहाँ पर बिल्कुल अप्लाई होने वाली है। तो ये चीज जो है दोस्तों मुझे काफी बेहतरीन सैमसंग की लगती है। सबसे पहले आप जानती हैं सिंगल टेक का जो फीचर था वो S20 सीरीज के साथ आया था, उसके बाद सैमसंग ने इसे अपने लगभग सभी स्मार्टफोन्स में अवेलेबल कर दिया था। लेकिन अब ये जो एक नया फीचर है इसको भी सैमसंग ने यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरह से सभी स्मार्टफोन्स के लिए इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया है। तो आपको बस थोड़ा सा वेट करना है, बहुत जल्दी इंडिया में आपके लिए अपडेट आ जाएगा। बाकी इस चीज के बारे में आपका क्या कहना है, आपको ये फीचर जो है कैसा लगा, अपना एक्सपीरियंस मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको इस तरह की सैमसंग से रिलेटेड कुछ वीडियोस चाहिए नीचे जरूर से कमेंट करके बता सकते हैं। मिलता हूं किसी और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।